हेलो हमारे नंबर आओ वो आर्यन लिखा मर्दा नंबर लिखा 93 4 नंबर मारो क्यों आर्यन 94 1 नंबर वो आर्यन चुप चुप नंबर एक ना है 93 लिखा 93 2 नंबर वो आर्यन है 2 ना है यार 2 ना है 93 लिखा 93 स्कूल ना वो आर्यन 46 बोर्ड है अकेला था 95 वो आर्यन आवत क्या वाने डिस्टर्ब होते ही चुप रहता मेरे दुआरे पाई के हम इस दबंगई करतवा 4 नंबर भाई मार मार हां आर्यन आर्यन उठवा मार दे 94 यार यार देख घर पीछे 92 1 नंबर आर्यन जो हाँ हाँ ठीक है और मार बताओ भाई मार लिखना सही से ठीक है मैं मतलब आराम से खेला तो हल्ला के लिए आप दिमाग खराब करते हो आप तुम्हें मार यार मार 2 हाँ, नंबर ठीक है। मार आर्यन और मार बढ़िया है हाँ एक नंबर नंबर बतिया लिया बढ़िया से देख बोटवा कान ठीक मार है। 4 नंबर मार रे नेटा ना चला गया यार मार नॉक ठीक है प्रेमचंद भाई नमस्कार मार नमस्कार नमस्कार सौरभ भाई नमस्कार और मार कहाँ मर दो लुहे इनके बटोर के कच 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 कर बोले अरे सारे मिनट में साइड बैठ के हल्ला हां भाई मार मर दो तू इसे खुद है यार लंदन के बीच में जोन है बला लेवा और क्या जोन है करी यार कहो जा जाऊ का मार 4 नंबर लमका गोल का हल चाहिए ई का लमका गोल का ई का हो लो गोल का तो हम सब जानी ना भाई मार बस उल्टा समझ लेगा मर्दवा लौकी लेके आवत है या देखा और गोल का कहां है गोल का प्याज है यार क्या बताई तो सब है या मार 3 नंबर भाई मार मार और प्रेमचंद भाई ठीक है हाँ ठीक है भाई मार वाली मान 3 नंबर भैंसिया का यार थोड़ा दूधवा चला लेकर भैंसिया चला चला थोड़ी देर भागा सारी हल्ला चल निकल चल अरे हल्ला कैलिया कच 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 ई सान बुढ़वा में जही ना जही ना हाँ बुढ़वा खराब हो गया ना मार भाई मार वाली ना बंदा मार वाली ना जाना था इनके अंदर से मार भाई देख मार लिया लंदन की नाई जो है उड़ाई दी सही है और क्या हाल है का हाल है ठीक है हाल चाल भाई अरे मेरे लोग का हाल है तू बताओ जब मिला तो मेरे कुछ काम है का ना ही मरदा तन की हाल चाल मर्दा हमार हाल चाल ले मेरे का हाल चाल जो है चाहे उनके नाल गीत का अरे ले भाई उनसे जाग ले हमसे हम जब मिले तब मेरे अरे हमरो का भी हाल चाल पूछल करा और काम धाम बढ़िया चलते काम का गईली कमवा पर से कमवा ना लौट गेली और बकरिया का हाल तो अरे बकरिया मत पूछा यार कुल खत्म हो गई कैसे हो मरदा अरे वह अनिया जो आए लाल परसों वाली वही दवाई गई नहीं यार कुल घर गिर गया ऊपर है जा मरदा वहीं हमरो पड़ाउओ दब के मारी गेल साहब हां तो अरु घर गिर गया लाल का हां यार बड़ा नुकसान हो गेल शायद पानी बहुत घातक आई गेल है का करकट गिरल लाल की 20 मिनट में गिर गया जा मरदा करकट काम रे मड़ई है वो मड़ई गिरल है अच्छा मरे वहां तो करकटवा गिर गया लाल यार बड़ा नुकसान हुई है अरे यार शायद गाना ना सुनौता है काट थोड़ी गाना नहीं सुना यार एकदम जानते हैं काली सट्टा में गया लाली पूरा रात भर जागल है एकदम हालत खराब है जा मरदा गाना सुने खातिर हम बोलौली तुम्हें गाना नहीं सुनता भैया तो सही रहा अरे मरदा इतना बढ़िया गावे ला और कात नहीं यार हम गाना ना सुना दे यार एक सुन बैठा मरदा यार अरे सुना दे यार यार का गाना सुना यार एकदम जीव पाका हो गया जहाँ जाइला वहीं सब गाना गाना यार गाना सुनावा सुनावा मरदवा कौन गाना तुम्हें सुनाई बाबू कौनो सुना जा मरदा जोन तुम्हें पसंद हो ले तुम्हें गाना सुना दे सही सुना हो पियादा पनिया जिबिया जारल बा जलेबी से पियादा पनिया जिबिया जारल बा जलेबी से पियादा पनिया सौरभ देवरा बोले तीखी बोलिया जिबिया जारल बा जलेबी से पियादा पनिया ठीक है भैया जा मरदा इतना बढ़िया गाना गौला और के बाद कातवा गईबे ना करब अरे भैया और अच्छा गाय लेकिन भाई बहुत लेट होता है अरे मरदा रुका कुछ बात करके रहा तो से कौन बात है यार अरे मरदा बैठा बे यार टाइम पास खाली करे ले यार बैठा मरदा बोला कौन बात है मरदा तुम्हारे घर के एक बात सुन ली है कौन बात हो हमारे घर पे अरे सुन ली है यार कौन बात सुनना बताइबा तू मरदा बुरा मान जावा बताई ना बुरा माना बताओ अरे मरदा मान जावा ना बुरा माना वो बताओ अरे मरदा बुरा मान जावा तो अरे बताइबा मर्दा बुरा मान जाओ अरे मरदा सुन ली तो मेरे लोग कौन बतियावे अच्छा तू मतलब ये कुल कहबा यार कब देखला है अरे मरदा सुन ली है के कहला है बताइबा अब कुल तुम्हें बताई दे के कहला है सुन ली है कहू अरे मर्दो के कहला उनका नहुआ बताइबा
नौगा ना बता कैसे सुन ला है? अरे बाबू सुन ली है लेकिन नौगा ना बता साथे रालिंग मतलब ये कुल कहा उठा बैठा मर दे। अरे मतलब कहाँ कर जाएगी? अरे तू बताओ पहले मतलब के काला है तो से मिली उनसे? अरे मतलब बताई ना चाहे दे काला अरे काहे बताइबा ना है कौन सा मर्दो खाली झूठा झूठा थुआ करे बेइज्जती करे मतलब लगा मैं आपन समझ के बतौली और तू हमें आपन का यस का है चाई मर्दवा का सही काली इतना बढ़िया मन मेहरारू है और तू जो है ओके गलत बतावत है। यही नाते कहा थी मर्दा दूसरे लगे न जाए, दूसरे के लगे न जाए तो ओके मतलब ऐसे कही जाई हो हम कैसे मान ली? यही नाते 4 लड़कियों में बैठल सामने ना काली हम तू सामने का ऐसे तू कैसे कह देवा मर्दवा? तू हरे लगे तो बैठा ही लाला है मर्दवा हद कह डाला बाबू जान अब चला थी हम तुम्हारे लगे 1 मिनट ना बैठा जा बाबू जा ठीक है। हेलो हाँ पढ़ाऊ टाइम हो गया आवे के नहा धो बैठल है। हाँ बढ़िया है का करी मना ना लागत है। और बढ़िया है का खाई हमार तो बनला खाए ले। ठीक है अच्छा ना ही बढ़िया है। आवत है वो आवे वाला है हाँ ई का होत है? हाँ ई का होत है? खड़ी हो कैसे बतियाओ तालू? भैया है भैया है हेलो हाँ काट दा कहाँ बतियाओ तालू तुम? भैया के यहाँ भैया की यहाँ ये हमरे न रहले पे तब भैया और भौजी फोन करें का नहीं है? कहले हैं तो का बतियाई ने। अच्छा तो हमारे न रहले पे भैया भौजी से बहुत बतियावत हो भैया रवैया हो का मन करल तो बतियाओ कहानी। अरे ऐसे रोज तोहार मने कह देत है 2 घंटा तू भैया बतियावत हो नहीं अभी ना बतियाओ अभी ना भाई कहत है अब इन्हीं एक बतियावत हो। अच्छा और कहाँ गए? चहटुआ गया है और घूमने गया था। घूमने गया है तू सौदा बना के यहाँ जो है बतियावत हो फोने से और जो है लड़का ख्याल तनको ना है। हाँ घूमने चल गए तो हम का करी? घूमने चली गए हमेशा तो जीविया चटकर ला है काम धाम एक ना बस खाली जो है गोलगप्पा कहीं चाट कुछ रावण की का बनाई बर्तन तो मार ली पहले ही मार के देश का इतना काम बटुआ ले यहाँ जो है झाड़ू पोछा लगा बिना नहा भाग बैठा था ही। अरे नहा वहा बैठा तो कोनो जरूरी है सौदा बना के यहाँ जो है बैठा। हाँ एक तो सारे गाँव लौंडे जो है यहाँ जो है लाइन मारते हैं तू और तू जो है मैं का धइले है यहाँ में गोलका और लमका है। अरे तू ना समझलू है कि तू जो है उल्टा समझलू गोलका और लमका मतलब ये वाला लौकी है। हाँ ये वाला राम तोरी है ये वाला प्याज। हाँ ये वाला यो ले जा भाई चटुआ ए चटुआ कहाँ था रे घूमत तू भैया सा कहाँ घूमत है? हाँ काहे भाग नहीं तब तू 2-3 हाथ पे घूम सुन रे सुन का बोला एक ख्याल रखो थी जो घूमने चले तो तुम्हारा खाली दिन भर खाली जो ना फोन छुट्टियां ना मिली और लड़का चाहे जोन करे इतना मांगी फीस हो गई लिया ओकर ध्यान ना है बस खाली फोन से हेलो हेलो का और तू थोड़ा बहन छेद जब मार के बोला चल अंदर जो और जो पानी लेके आता है चाटो मम्मी नंबर 1 डिलीट करा लगली का फोनो में से ला पनिया लावा था इनको ला पनिया हम निकारब
तुम्हारो बुढ़ापा आ गया है देखा थे। और छतवा तो कैसे तोड़ ढंडा हो ला बना जाओ के ला बना गया। कैसे काम है अब पता न बोली कि घर ला ले हैं ओहो चलो बनाओ आओ कहूँ बनाओ। हमारे ना हो तो बना ले। अरे आओ तो क्या हम सिखावा थे। पापा हम साइकिल ले आ गए, तुम पड़े और ना जा। साइकिल ले वो भोसड़ी वाले तू हाँ? पहले तू टाइम से स्कूले जा और पास हुआ ओकरे बाद तुम्हें साइकिल मिली। साइकिल लिया हमने गुटका भेजवा आने के हमने। अरे तू भोसड़ी जवान लड़ा है जवान लड़ा था तू इतना बड़ा हो गया है हाँ? जो जो पर कॉपी खोल के पढ़ा आराम से। जवान लड़ा था इतना बड़ा हो गया नो तुम्हारा ही कारनामा है कुल। का हमार का नाम है ढेर तू छूट दे लो छूट तू दे ले तो क्या हम छूट का इतना मानिल तो जो है कर नतीजा ही ना कह दिया। गांव वाले जो है हंसत हैं मंगा जो के बिगल ले यार हम का बिगड़ ले तब के गुटका वो खाए लगे गुटका का गुटका ना अब का तू अथुआ खाए लगा लू अपन गलती देवा ना करू चौखट बाजू रंग के यहाँ जो है फोने लगू लटर बतियावे कहां बतियाओ लड़के ध्यान देवा ना करू का भाई बाप के ना बतियाई। अरे भाई बाप से 2-2 घंटा बतिया जाला हाँ कि भैया क्या कर रहा यहाँ हो बतावा भैया थोड़ी जाओ भैया अपना जो यहाँ आई तो 2-2 घंटा न बतियावा कुछ कमो कहला लड़का थे है ओकर ध्यान दिया हाँ इतनी महंग फीस जमा की जाती है थोड़ा सा ध्यान दिया का करे है का ना करे है हाँ आई को रख दो बिहान बनी सारे के तो डलन कपाड़ा कर डले हैं ठीक है हम जाती तनकी अब आई ठीक हाँ थोड़ा सौरभ से मिल लिया आई हाँ मम्मी ये क्या कर फोन आते रे। मेरे मामा का जो अच्छा मैगी लेते आओ पाँच तो ताहू ले लिए 5 में कमला ना है 10 में आई। अच्छा जो दफा ले लिए जो कहीं तो आपके बार फोन नहीं कर पड़ा वो गई ना बाव थे फिर हाँ हमें तो फोन नहीं करा व्यस्त बताओ थे फिर बताओ तो कहा आज दुकान का चोरी पकड़ी जाए रुका पहले घर ही चली देखे मौसी मुंगा ना आ जाए। कहाँ होती आती रे हाँ कहाँ होती आती भैया भैया कौन भैया देखी हेलो अरे कौन है रे भोसड़ी वाले करे जा करा हाँ अरे ससुर करो आज लिया जाता ना अपने माई की करे जा करा थे यार अरे बेटा इतना तू है तो आग लिया जा तो नहीं ऊपर मुड़िया करा तू बहुत अपने बहुत बहुत अपने अंदर लो हां खड़ी हो पहले तू हां जरूर हां तू है समझ में आओ बताओ समझ में आओ हां समझ में आओ हां ता कहां गेले चल चल बात करो तू पैबा चल तुम्हें समझ में ना आओ क्या राइट जोन है सही करा के ना चलो थी सरव आज लगा था उन्होंने लगी आप चलो जितना अपने मन का हो ही गया ना
हैप्पी कॉमेडी शो में आपका स्वागत है। और हमारे चैनल पर जो है जो कमियां हैं आप कमेंट के जरिए आप लोग हमको सुझाव दीजिए और हम लोग अपनी कमियों को सुधार सकें। और हमारी वीडियो अगर पसंद आए तो लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करना ना भूलें। जय हिंद, जय भारत।